मेरा नाम है अप्सरा। आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ कुछ काढ़ा, बल्कि काढ़ा होता है ये सब बहुत ही अच्छा, बहुत ही बेहतरीन होता है। उसको पीने में काफ़ी आपको, जैसे आपका कोल्ड हो गया, आपके चेस्ट में कोई पेन है, आपके सिर में कोई दर्द है, ये काफ़ी अच्छा उपाय है। आप ही पी सकते हैं, सुबह भी शाम भी एक एक कप पी सकते हैं। जैसे चाय पीते हैं, चाय तो आपका नॉर्मल ही होता है, जो काढ़ा होता है काफ़ी अच्छा होता है। आप ट्राई कीजिएगा। अगर आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, अब मैं काढ़ा बनाना शुरू करती हूँ। हमने गैस ऑन कर लिया है, मैंने पैन को बैठा दिया है। अब हमें इसको कप के माप से 2 कप बना लिए हैं काढ़ा। ये देखिए, 1 कप, जब तक पानी गर्म होता है तब तक मैं आपको बताती हूँ क्या क्या डालना है इसमें। ये मैंने यूज़ किए हैं 7-8 लौंग है, और इसमें 4 इलायची हैं छोटी वाली, और इसमें डाली है मैंने काली मिर्च। ये आप अपने टेस्ट के अनुसार यूज़ कीजिएगा। और इसमें आप गुड़ भी डाल सकते हैं, गुड़ के बनाए तो काफ़ी अच्छे हैं, पर मेरे घर में कोई नहीं गुड़ खाते, पर मैं चीनी यूज़ करना चाहती हूँ। ये आप चीनी भी डाल सकते हैं। इसको हमें इसमें अच्छे से पीस लेना है, कूट लेना है इसमें। ये देखिए, इसमें कूटना है। ये मैंने सारा डाल दिया, इलायची, लौंग, काली मिर्च, ये डाल दिया। ये मेरा पानी गर्म होता है, फिर हम कूट लेते हैं इसको अच्छे से। ये दोस्तों, ये मैंने कूट लिया है ऐसे बारीक बारीक, आपको दिख रहा है, ये मैंने कूट लिया है। अब इसको हम डालेंगे पानी में। पानी भी मेरा उबलने वाला है, इसको डालना है। दोस्तों, ठंड के मौसम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, ये आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा घर में। मेरे घर में सब यूज़ करते हैं, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये। खासकर अब ठंडियों के मौसम में किसी को कोल्ड हो जाती है, किसी को चेस्ट में पेन होते हैं, सिर में दर्द होते हैं, तो ये बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसको आपको रोज़ाना सुबह सर्दियों में चाय की तरह सुबह 1 कप, शाम को 1 कप पीते रहिए, ये आपको बहुत फ़ायदेमंद करेगा। अब इसको हमें अच्छे से उबालना है। जैसे कि मैंने आपको गुड़ भी दिखाई थी, चीनी दिखाई थी, तो मैं चीनी यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें चीनी यूज़ कर सकते हैं, जैसे आप मीठा खाना हो। ये मैंने 1.5 स्पून चीनी लिया है। इसको अच्छे से उबालना है जब तक ये पानी थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए और इसका रंग थोड़ा काला ना पड़ जाए, क्योंकि सारा फ्लेवर उसमें आ जाएगा उबलते उबलते। थोड़ा ये हमारी उबलते हुए पानी थोड़ा कम हो जाएगी तो काढ़ा हमारा रेडी हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि मैं हर सर्दियों में ट्राई करती हूँ। ये मेरे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आई होप आपके लिए भी फ़ायदेमंद रहे। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। काफ़ी अच्छे से उबल गया है मेरा, और काफ़ी कम भी हो गया है उबल उबल के, इसका कलर भी चेंज हो गया। ये देख रहे, ये बिल्कुल चाय की तरह बन जाती है। जैसे हम ग्रीन टी पीते हैं ना, ये उसी तरह से हो जाती है कलर। ये देख रहे, मैं सर्दियों में रोज़ पीती हूँ, मेरे घर वाले सब पीते हैं, और ये काफ़ी अच्छा असर दिखाता है। ये देखिए, ये लगभग तैयार होने वाली है। इसको ऐसे डाल के हमें 5 मिनट तक उबालना पड़ता है अच्छे से, जब तक ये आपका पानी थोड़ा सूख ना जाए। 2 कप से 1.5 कप हो जाती है सूख के। चलिए, मेरी काढ़ा तो तैयार है। अब इसको कप में डाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी काढ़ा बन गई है। आप भी पीजिए
आपको जरूर रिलीफ मिलेगा इससे। सिर का दर्द, आपको कोल्ड वगैरह हुआ है तो मैं तो रोज ही यूज करती हूँ चाय की तरह। सुबह 1 कप, शाम को 1 कप, आप भी जरूर यूज करिए। और मैं तो चलिए पीने के लिए, आप भी बनाइए और पीजिए। थैंक यू।